तो आज जो हम बात करेंगे ना, वो बात करेंगे कि लड़का और लड़की के छींकने में क्या फर्क है। तो लड़की अगर कोई पब्लिक प्लेस में छींकती है तो भाई क्या कमाल छींकती है, ऐसे लग रहा है जैसे लोग बिलोंग कर रही है। ओह माय गॉड, बात खत्म। और भाई जब हम लड़के छींकते हैं ना तो हमारी छींक छींक नहीं होती, पूरा रेनफॉल होता है। हमारी छींक एक परफॉर्मेंस होती है। ये तो परफॉर्मेंस आपने दिए ना, इसके आधार पे जो पब्लिक होती है वो आपको कहती है आप मुंबई आ सकते हैं,